ये मेरा एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट 1, जो कि कंटिन्यू मैं यूज़ कर रहा था और अचानक से इसके एक समस्या नॉर्मल बढ़ गई कि जब भी यूज़ करता था तो इसके डिस्कनेक्ट प्रॉब्लम और साउंड एकदम इतना स्लो आता था कि सुनाई नहीं देता था, मुझे खुद को सुनाई नहीं देता था जब दोनों एयरपोर्ट्स यूज़ करता था तब भी। तो इसमें एक मेजर इशू आता है यही। तो इसको कैसे सॉल्व करें, तो उसके लिए आपको घरेलू सामग्री है, एक नाइफ़, ऐसी कुछ आपके घर पे नाइफ़ मिल जाएगी, ऐसे एक नाइफ़, बॉडी स्प्रे और फ़ोन, ताकि आप कनेक्टिविटी चेक कर सकते हैं, और कॉटन। इन 3 चीज़ों से आप अपना एयरपोर्ट ठीक कर सकते हैं। इसकी बस ये एक चीज़, इसको ठीक करने के बाद आपकी वारंटी पीरियड चली जाएगी, क्योंकि हमको इसको खोलना पड़ेगा। खोलने के लिए शुरू करते हैं, वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, पूरा समझ में आ जाएगा आपको। ये ले लिया हमने एयरपोर्ट अपने हाथ में, और एयरपोर्ट को एक बार कनेक्टिविटी देख लेते कि कनेक्ट बराबर से हो रहा है। और ये मेरा रेगुलरली यूज़ करता हूँ, वर्किंग कंडीशन एयरपोर्ट है, और ये कुछ साल भर पुराना है और वारंटी इसकी चली गई है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसका एयरपोर्ट निकाल लो, और एयरपोर्ट निकालने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे एक इसका जॉइंट होता है। जॉइंट पे हल्की हल्की से आप कटर से इसको रिमूव करने की ट्राई करो, और जब ये पूरा एक आपको एक बार लगे कि हल्का हल्का रिमूव हो रहा है, तो इसको फिर फोर्सफुली आप इसको खींचो। और जब फोर्सफुली खींचो तो भी उसको ध्यान में रखना है, क्योंकि इसके बीच में, दोनों के बीच में वायर की कनेक्टिव होती है और कनेक्शन होता है, और सेंसर का एक कनेक्शन रहता है, जिसकी वजह से ये काम करता है। अगर आप वो खींचेंगे, टूटेगा, तो फिर सेंसर आपका काम करना बंद हो जाएगा। तो ये खुल जाने के बाद आपको अंदर एक और आपके जिस 2 टुकड़ों में, दोनों के बीच में कनेक्शन रहेगा, जो जिसको आपको क्लीन करना है। वहाँ पे एक अंदर ट्रे रहेगी, ट्रे को आपको कटर से हल्के से उसको निकालना है। जैसे ही ट्रे निकल जाएगी, आपका एयरपोर्ट अभी ठीक है। अभी आपको क्या करना है, बॉडी स्प्रे लेना है, और जो जहाँ पे आपको जो 2 छेद दिख रहे हैं, वहाँ पे इसको स्प्रे करना है। स्प्रे करने के बाद कॉटन से इसको हल्के से क्लीन करो। जैसे जैसे ये क्लीन हो जाएगा, इसके बीच में क्या होता है कि अपना कान का वैक्स जो इंटरनल अंदर की साइड में जम जाता है, उसकी वजह से आपको साउंड नहीं आता है। तो ये हर एयरपोर्ट्स में समस्या रहती है। आपके जितने जो वायर वाले जो एयरपोर्ट्स होते हैं, जो वायर वाले जो लीड्स होती है, उसके अंदर भी सेम इशू आता है। तो उसको भी आप ऐसे ही क्लीन कर सकते हो। जब ये क्लीन हो जाएगा, तो आपको लगेगा कि ये जो ओरिजिनल जो नया जैसा आता है, वैसी इसकी साउंड आना शुरू हो जाएगा। मैंने एक वीडियो बनाया था इसी से रिलेटेड, जो एयरपोर्ट्स के कनेक्टिविटी में डिस्कनेक्ट हो जाता था, उसका भी एक रिलेटेड वीडियो बनाया था, जो आप ज़रूर देखिएगा। ये जो अंदर जो होता है, उसके अंदर एक लेयर होती है कपड़े की, जो वाटर सिक्योर करती है, जो आपको वाटरप्रूफ की गारंटी देती है। तो वो उसको रिमूव कर देना, क्योंकि वैक्स की वजह से पूरी जाम हो जाती है और अंदर आने वाले साउंड को ब्लॉक कर देती है। तो आपको हल्के से नाइफ से या फिर ऑलपिन से उसको रिमूव करना है। जैसे रिमूव करोगे, तो वो साउंड आपको अब क्लियरली सुनाई दे रहा। ये जो एयरबड्स जो है, ये ओरिजिनल है, और इसको पैक कर लो। फिर एक बार कनेक्टिव देख लो, और इसको फेविक्विक से नहीं चिपकाना है, वैसे ही फिट हो जाएगा। और इसका साउंड इतना बेहतर हो गया, मैं एक बार चेक करके देख लेता हूँ। तो अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ एयरपोर्ट, और इसकी साउंड इससे बहुत बेहतर हो गया पहले से। अब मैं अगर कंपैरिजन में बताऊँ, तो 80% इंक्रीज़ हो गया साउंड, और अभी मेरे को अच्छे से सुनाई दे रहा है। कनेक्टिविटी भी ठीक है इसकी, और मुझे जो मेन इशू आ रहा था साउंड का, तो वो अच्छे से चल रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और इसी से ऐसे कोई रिलेटेड आपको इंक्वायरीज हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैव अ गुड डे।